तो गाइस फाइनली हम लोग मंदिर के पास पहुंच गए। अभी ये देख लाइन लग गई है, ये हमारे से बहुत पहले आ गए हैं आराम करते हुए जा रहे हैं। ये इधर लाइन देख सकते हो आप लोग। और ये भाई जो लगा है वीडियो बनाने में, ये नीचे का व्यू देख सकते हैं आप लोग। ये देखो बहुत ही खूबसूरत नज़ारा महाराष्ट्र का। देखो पूरा लाइन लगा हुआ है दर्शन के लिए। तो जाते हैं हम भी थोड़ा सा दर्शन कर लेते हैं, कुछ मांगना हो तो मांग लेते हैं हम लोग इधर।